हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल यूवी कंपटीशंस में स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित एलडीसी भर्ती 2024। साथियों, मेरे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आज एलडीसी भर्ती 2024 की टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड और साथ ही साथ अभ्यर्थियों को कुछ दिशा निर्देश जारी किए। साथियों, मेरे बोर्ड द्वारा ग्रेड सेकंड यानी कि एलडीसी ग्रेड सेकंड या कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024, जिसके लिए विज्ञप्ति 13 फरवरी 2024 को जारी की गई। परीक्षा का आयोजन 11 अगस्त 2024 को हुआ। इस भर्ती परीक्षा के फीस द्वितीय यानी कंप्यूटर आधारित हिंदी एवं अंग्रेजी में टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण का आयोजन 21, 22, 23 और 24 जनवरी 2025 को किया जाएगा। साथियों, मेरे लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती 2024, जिसका टाइपिंग टेस्ट हिंदी और इंग्लिश का 21 जनवरी 2025 से 24 जनवरी 2025 तक होगा। टाइपिंग टेस्ट 2 पारी में होगा। पहली पारी सुबह 10 बजे से लेकर 12 बजे तक, द्वितीय पारी दोपहर 3 बजे से लेकर 5 बजे तक होगी। अभ्यर्थी जो बोर्ड द्वारा दिनांक 25 नवंबर 2024 को लिपिक ग्रेड सेकंड या कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 के घोषित परीक्षा परिणाम में भाग सेकंड हेतु सूचीबद्ध किए गए हैं, उक्त परीक्षा में भाग ले सकेंगे। साथियों, मेरे टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण के 4 भाग होंगे। पहला भाग होगा हिंदी टंकण गति परीक्षण, जो 10 मिनट का होगा, 25 अंकों का होगा, जिसके लिए न्यूनतम 9 अंक आपको अनिवार्य हैं। फिर होगा दूसरा भाग अंग्रेजी टंकण गति परीक्षण, यह भी 10 मिनट का होगा और 25 नंबर का होगा। फिर होगा हिंदी दक्षता परीक्षण, जो भी 10 मिनट का होगा और 25 नंबर का होगा। फिर अंग्रेजी दक्षता परीक्षण, यह भी 10 मिनट का होगा और 25 नंबर का होगा। साथ ही मेरे टंकण गति परीक्षण 2 भागों में ली जाएगी। प्रत्येक भाग हेतु आपको 10-10 मिनट मिलेंगे। प्रथम भाग में हिंदी भाषा की टंकण गति परीक्षा तथा द्वितीय भाग में अंग्रेजी भाषा की टंकण गति परीक्षा ली जाएगी। दक्षता परीक्षण 2 भागों में ली जाएगी, इसके लिए भी 10-10 मिनट मिलेंगे। कुल 25-25 नंबर का प्रत्येक भाग होगा, जिसमें से आपको न्यूनतम 9-9 नंबर लाने होंगे। साथियों मेरे, आइए जानते हैं परीक्षार्थियों के ई प्रवेश पत्र हेतु क्या निर्देश है। साथियों, मेरे बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र भेजा नहीं जाएगा। उक्त परीक्षा के लिए ई प्रवेश पत्र अभ्यर्थी दिनांक 17 जनवरी 2025 को शाम 5 बजे से प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र स्वयं की एसएसओ आईडी से यथाशीघ्र डाउनलोड कर लें। अभ्यर्थी अपने प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र बोर्ड की वेबसाइट recruitment.rajasthan.gov.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का स्टेप क्या है? सबसे पहले recruitment.rajasthan.gov.in को ओपन करें। रेक्ट लॉगिंग गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करें। उसके बाद क्लिक करें गेट एडमिट कार्ड ऑप्शन पर। उसके बाद एडमिट कार्ड को डाउनलोड करें, अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर। साथियों, मेरे परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश भी दिए हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने। साथियों, मेरे टंकण गति एवं दक्षता परीक्षण के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश निम्न प्रकार है कि आवेदक यह सुनिश्चित कर ले कि वह बोर्ड की संपूर्ण विज्ञप्ति के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता रखता है। दूसरा, रेल बस की छत या पायदान पर बैठकर या खड़े होकर यात्रा ना करें। परीक्षा केंद्र एवं यात्रा के दौरान अनुशासन बनाए रखें। दिए गए समय से 1 घंटा पहले प्रवेश द्वार बंद हो जाएगा, इसलिए 2 घंटे पहले रिपोर्टिंग करें। परीक्षा केंद्र पर अपना ई प्रवेश पत्र, एक मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड से पहचान सुनिश्चित की जाएगी। आधार कार्ड में जन्म तिथि का अंकन होना आवश्यक है। विशेष परिस्थिति में ही पैन कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस या मतदाता पहचान पत्र में से कोई एक से मिलान किया जाएगा। एक फोटो चिपकानी है उपस्थिति पत्रक पर, जो कि 1 माह से अधिक पुराना ना हो,
और इसे मर्ज, मोड और टेम्पर ना किया गया हो। साथ ही साथ एक नीले रंग का स्याही का बॉल पेन भी लेकर जाना है। साथ ही मेरे परीक्षार्थियों के लिए ड्रेस कोड के संबंध में हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आप ड्रेस कोड चेक कर सकते हैं कि कौन से ड्रेस कोड में आपको जाना है, कौन से में नहीं जाना है। सर्दी में कौन से के मौसम में कौन सी ड्रेस पहनकर जानी है, किस प्रकार से पहनकर जाना है, और गर्मी में किस प्रकार की ड्रेस आपको पहनकर जानी है। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए कमेंट करें। भ्रामक प्रचार पर विश्वास ना करें। सोशल मीडिया के बहकावे में ना आए, अन्यथा आपको सजा भी हो सकती है या आपको अर्थदंड भी दिया जा सकता है। नवीनतम एवं अद्यतन सूचनाओं की जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in या www.rssb.rajasthan.gov.in का अवलोकन करें। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए कमेंट करें। बने रहे और जुड़े रहें आपके अपने यूट्यूब चैनल यूवी कॉम्पिटिशन्स के साथ। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। थैंक यू।